दोस्तों आज हम बात करेंगे 5 ऐसी टेक्नोलॉजी के बारे में जो हमारी दुनिया बदल देगी और हम सभी वो काम आसानी से कर सकेंगे जिन्हें करने में हमें कई दिन लग जाते हैं। मैकेनिकल कंक्रीट। खराब टायर को वापस से रिसाइकल करना दुनिया की सबसे बड़ी प्रॉब्लम बन चुकी है, लेकिन अमेरिका के इंजीनियर ने इसका समाधान ढूंढ लिया। वो उन सभी टायर को सड़क बनाने के काम में लेने लगे, जिससे सड़क बनाने में काफी कम खर्चा आने लगा और ये सड़क बाकी सड़कों से ज्यादा समय तक टिकी रहती है, जिससे कितना भी वजन उठा सकते हो। वेकर नेउसन। लोग सोचते हैं कि एक्सकेवेटर काफी बड़ी और भारी होती है, लेकिन ये छोटी सी मशीन उन छोटी जगहों पर काम कर सकती है जहां वो बड़ी मशीनें नहीं जा सकती। ये मशीन दरवाजे से होते हुए आपके घर में भी घुस सकती है, ताकि आप अपने घर में जरूरत के हिसाब से तोड़फोड़ कर सको। इंटेलिजेंट वन। ये मशीन बड़े बड़े खेल के मैदानों में लाइन खींचने के काम आती है, जिसे चलाने के लिए किसी की भी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि ये अपना काम ऑटोमेटिक कर लेती है। बस इसे एक बार कमांड देने की जरूरत पड़ती है, जो अपना काम इतनी सफाई से करती है जैसा इंसान नहीं कर सकते। फ्लोर सैंडर। अगर आपके घर का फ्लोर पूरी तरह से लकड़ी से बना हुआ है और वो लकड़ियां खराब हो गई हो, तो आप फर्श को इस मशीन की सहायता से रगड़कर वापस चमका सकते हो, जो पहले के जैसे ही वापस से चमकने लगेगी, जिसे चलाना काफी आसान है। आपको ऐसा करते समय लगेगा जैसे आप घास काट रहे हो। स्क्रीड सेवर। ये मशीन फ्लोर बनाने के काम आती है, जो अपना काम काफी खूबसूरती और काफी तेजी से करते हैं, जो बाहर के देशों में फ्लोर को लेवल करने में काफी काम में ली जाती है। ये कंस्ट्रक्शन के काम को काफी आसान बना देती है। दोस्तों जाने से पहले वीडियो को जरूर लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं कल एक और वीडियो लेकर आऊंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें।